हेलो फ्रेंड आमको सी भी कॉल करेंगे गीत शुणा को मिल निज नंबर रे केमी गीत लगे पारे कॉल करें गीत शुणा को मिल फ्री रे केमी गीत सेट करेंगे आसी फ्री मुझे बसैवा चाहूँगी फ्रेंड आपड़ जेकोसी कंपनीर सिम यूज करुँच जियो एयरटेल वोडाफोन बीएसएनएल सबू सिम रे आपड़ पूरा फ्री रे निजर मनपसंद गीत को हेलो ट्यून कलर ट्यून रे सेट करने पारे जी भी आपण फोन को आपण नंबर को कॉल करेंगे से गीत शुणा को मिल जो गीत आप निज नंबर रे सेट करेंगे जदि आप जानापी चाहूँगी निहाती फ्री को शेष पर्यंत देखु वीडियो स्टार्ट करने आगर गोटे छोटिया रिक्वेस्ट निश्चय फ्री लाइक करेंगे चैनल को सब्सक्राइब कर पाखे बेल आइकन टिपी ऑल सिलेक्ट करने को जमार भूलेंगे ना। तो आसतु फ्रेंड मुझे आपको जन दूसरी एसीपाई फोन रे प्ले स्टोर ओपन करेंगे सर्च रे क्लिक करेंगे जदि आप एयरटेल सिम यूज करें सर्च करने एयरटेल तापर ये प्रथम ऐप देखुं एयरटेल ऐप यही ऐप इंस्टॉल करने भी ऐप ओपन करेंगे निज एयरटेल नंबर रे लॉगिन करेंगे ठीक अच्छे लॉगिन कलापर फ्रेंड केमी गीत सेट करेंगे मुझे जन दूसरी। तो ऐसी स्क्रोल करके तौक आसवे तले देखिए ऑप्शन अच्छे मैनेज सर्विसेज ये ऑप्शन अच्छे सेट हेलो ट्यून्स यही ऑप्शन क्लिक करेंगे तापर फ्रेंड ये आप देखिपुं बहुत सारा गीत अच्छी जदि आप गीत पाऊना सर्च करने चाहिए ये ऑप्शन अच्छी सर्च करने गीत ये सर्च करेंगे जमीक ये हूँ सब ट्रेंडिंग गीत उपर क्लिक करेंगे गीत प्ले होमती कि मुझे शुणी पारि चैनल रे कॉपीराइट इश्यू हो पारे तापर गीत सिलेक्ट कलापर तले ऑप्शन देखा मिल सेट फ्री हेलो ट्यून्स ये क्लिक करेंगे ऑल कलर सिलेक्ट करेंगे सेट फ्री हेलो ट्यून्स उपर क्लिक करेंगे ये गीत आप एयरटेल नंबर सेट होमती कि मुझे एयरटेल नंबर ए यूज करूनी से मुझे गीत सेट करके देखे पारे ठीक अच्छे जदि आप एयरटेल सिम यूज करें फ्री रे आप ऐप निश्चय नंबर मनपसंद गीत को लगे पारे जदि आप वोडाफोन सिम यूज कर सर्च करने भी VI यही ऐप इंस्टॉल करेंगे फ्रेंड सब ऐप रे प्रोसेस सामान केवल कंपनी को लेकिन डिफरेंट ऐप ठीक अच्छे जदि आप बीएसएनएल सिम यूज करेंगे ये सर्च करेंगे बीएसएनएल सेल्फ केयर यही ऐप इंस्टॉल करेंगे जमीक कि मुझे जियो सिम यूज करुँच आपको देखे दूसरी देखिपुं मुझे जियो सिम यूज करुँच जियो यूजर कौन करेंगे ये सर्च करेंगे माय जियो यही ऐप इंस्टॉल करेंगे जमीक कि मुझे आगे इंस्टॉल करी ऐप ओपन करेंगे निज जियो नंबर लॉगिन करने भी लॉगिन कलापर फ्रेंड तले देखिए ऑप्शन अच्छी जियो ट्यून्स रे क्लिक करेंगे तापर ये आपको बहुत सारा गीत देखा मिले सेमती आप देखिपुं ठीक अच्छे अनलिमिटेड जियो ट्यून्स फ्री आप लगे पारे जदि आप सर्च करने चाहिए सर्च जियो ट्यून ये क्लिक करके गीत सर्च करेंगे एवं आप जो गीत लगे चाहूँगे से गीत उपर क्लिक करेंगे गीत उपर क्लिक कलापर गीतर डिफरेंट लाइन आप देखा मिल प्ले बटन क्लिक करके गीत प्ले करके शुणी पारे सेमती मो वॉल्यूम कम रखी चैनल रे कॉपीराइट इश्यू न हो प्रॉब्लम न हो से ठीक अच्छे तापर जो गीत सेट करने चाहिए यही सेट ऑप्शन क्लिक करेंगे तापर ये आप देखिए योर ट्यून हैज बीन सेट जियो ट्यून सेट सारी डन क्लिक करेंगे ये आप देखिपुं राम सिया राम गीत सेट सारी सेमती आप निज जियो नंबर निज मनपसंद गीत को लगे पारे जियो ट्यून सेट सक्सेसफुली एवं कौन हम जी भी आप फोन को आप नंबर को कॉल करेंगे आप जो गीत सेट कर जो गीत लगे से ही गीत शुणा को मिल पूरा फ्री रे आप एमती निज फोन निज नंबर गीत लगे पारे जदि आपको फ्री भल है फ्री किसी भी जाना मिलला निहाती फ्री लाइक करेंगे शेयर करेंगे जय जगन्नाथ।